सफलता केवल एक मंजिल नहीं, बल्कि एक सफर है। इसे पाने के लिए मेहनत, धैर्य और आत्मविश्वास की जरूरत होती है। सफल होने के लिए सबसे पहले खुद पर विश्वास रखना जरूरी है, क्योंकि जो अपने सपनों को सच्चे दिल से चाहता है, पूरी कायनात उसे पूरा करने में लग जाती है। अगर आपको पता ही नहीं कि जाना कहाँ है, तो आप रास्ता कैसे तय करेंगे? सफल लोग हमेशा अपने लक्ष्य को साफ साफ तय करते हैं। 2. मेहनत और धैर्य। हार्ड वर्क और पेशेंस। सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। कड़ी मेहनत और धैर्य ही आपको मंजिल तक ले जा सकते हैं। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। 3. असफलता से सीखना। लर्न फ्रॉम फेलियर्स। असफलता ही सफलता की पहली सीढ़ी होती है। जो लोग गिरकर उठते हैं, वही आगे बढ़ते हैं। हार मत मानो, क्योंकि बड़ी जीत का स्वाद वही चखते हैं, जो हार की कड़वाहट को सह चुके होते हैं। 4. आत्मविश्वास। सेल्फ कॉन्फिडेंस। खुद पर भरोसा रखना बेहद जरूरी है। अगर आप खुद पर विश्वास नहीं करेंगे, तो कोई और भी आप पर विश्वास नहीं करेगा। खुद पर भरोसा रखो, रास्ते खुद बन जाएंगे। 5. समय का सही उपयोग। टाइम मैनेजमेंट। समय सबसे कीमती चीज है। इसे बेकार मत गवाओ, बल्कि इसे सही जगह लगाओ। आज का सही उपयोग ही कल की सफलता की गारंटी है। अंत में, सफलता उन्हीं को मिलती है जो कभी हार नहीं मानते, जो हर दिन अपने लक्ष्य की ओर एक कदम बढ़ाते हैं। याद रखिए, सपने देखने वालों के लिए रात छोटी पड़ जाती है और मेहनती लोगों के लिए दिन। अब समय आ गया है, उठो, आगे बढ़ो और अपनी सफलता की कहानी खुद लिखो।